हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A34 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में अगर स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता कि अपडेट आया हुआ है फ़ोन में। ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, देखिए आपके फ़ोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको ब्लूटूथ को जो है ना बंद करके रखना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको ये भी चेक करना है कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है, तो ये जो 3 सेटिंग मैंने आपको बताई ना स्टेटस बार की, इन तीनों सेटिंग में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है, इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको है ना हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश या कॉटन या किसी भी तरीके से हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत या प्रेशर दबाव नहीं लगाना है स्पीकर पे, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर पूरा खराब हो सकता है। तो इसलिए हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा और रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना है और अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपके ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।